राहुल और इशिका का प्यार कॉलेज से शुरू हुआ था। वो वादे, वो सपने, हर पल साथ जीने की कस्में। लेकिन एक दिन इशिका चली गई बिना कुछ कहे। सालों बाद एक रेलवे स्टेशन पर राहुल ने उसे देखा। उसकी आंखों में आंसू थे, हाथ में एक पुरानी डायरी राहुल की थी। आखिरी पन्ने पर लिखा था, अगर कभी मिले तो कहना, मैं आज भी उसी मोड़ पर खड़ा हूँ। इशिका रो पड़ी, लेकिन ट्रेन छूट चुकी थी और इशिका फिर से रो पड़ी। इस बार राहुल के लिए नहीं, बल्कि इस वीडियो को तुमने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया इसलिए।